भाई क्या हो गया? यार मुझे छोड़ के चली गई बेंच। क्यों? अभी तो तुम्हें बस 20 दिन हुए थे, कहती तुम बहुत बेंचो बेंचो करते हो। बात तो सही है यार आदत है मेरी बेंच। पर हुआ क्या? उस दिन हम स्टारबक्स में बैठे हुए थे, मैंने वेटर से कहा गेट मी 2 जावा चिप्स बेंच। कहती तू वेटर से गालियां दे के बात कर रहा है। मैंने कहा डार्लिंग बेंच मेरी आदत है। बेंचो डार्लिंग? कहती तू मुझे भी गाली दे रहा है, और थप्पड़ मार के चली गई। चल कोई बात नहीं, तुझे तो वैसे ही 1 महीने में 10 बार सच्चा प्यार हो जाता है। यार ये वाला 95% सच्चा था बेंच, और बाकी 5%? 5% बेंचो खा गया ना यार। ओ, यार मुझे देख, मेरा 2 साल से चल रहा है, इसको कहते हैं सच्चा प्यार। अच्छा, तेरा प्यार प्यार, मेरा प्यार मियाँ खलीफा। मियाँ खलीफा, मियाँ खलीफा, ये कौन सी बहन जी है? पापा बहुत बड़ी बिजनेस वुमन है। ओह बिजनेस वुमन, अच्छा किस चीज का? इंपोर्ट एक्सपोर्ट का। इंपोर्ट एक्सपोर्ट, वाह भी वाह। काहे का? अंकल हार्ड डिस्क का। हार्ड डिस्क? हार्ड डिस्क, हार्ड डिस्क वो कंप्यूटर में लगता है ना। हाँ वो हार्ड डिस्क। हाँ हार्ड डिस्क का बिजनेस कुछ नया लगता है नहीं? अच्छा ये बुर्ज खलीफा भी इन्हीं का है? नहीं अंकल, बुर्ज खलीफा तो हमारा है। तुम्हारा है मतलब? वाह भी वाह, आजकल के लड़कों से बहुत कुछ सीखने को मिलता है। सोच रहा हूँ मैं भी रिटायरमेंट के बाद हार्ड डिस्क का बिजनेस शुरू कर दूं। अंकल फिर तो देर हो जाएगी, तब तक तो आपका सॉफ्ट डिस्क हो जाएगा। क्या? चुप हो जा। हेलो वर्मा साहब, हाँ रिटायरमेंट के बाद का प्लान हो गया। हाँ अरे हार्ड डिस्क का बिजनेस शुरू करेंगे। हाँ मियाँ खलीफा जी भी उसमें है। हाँ महिला है। ये क्या बात है? भिंडी मेरे से तो नहीं आ रहा है। भिंडी इससे खेलना नहीं चाहिए, थोड़ा कुछ खेल लिया ऐसा लगता है भिंडी टट्टी में ना आया है क्या। भाई डीओ मिल जाए यार, अभी डीओ कहाँ से? हाँ डीओ। खत्म। तो खत्म हो गया तो क्यों क्यों क्यों? मेरे बदन से निकलने वाले गंध, तेरे एक्टिव 24 आवर्स रहने की झूठे कसम, मेरे बदन के नमकीन नमकीन पसीने, और इस बदबू से कौन बचाएगा हमें? कौन कौन? तुझे तो बीवी का दर्जा दिया था मैंने, गर्लफ्रेंड का प्यार दिया था मैंने, तुझे तो संभाल संभाल के यूज किया था, संभाल संभाल के, फिर भी खत्म हो गया। तू तो सोनम गुप्ता निकला रे। अब कैसे जाओ किसी भी लड़की के सामने? तू ही तो था मेरा सहारा, मेरा सहारा। तूने जो गांड पे लात मार दी है, कर दिया ना बेवफा। सो कॉल्ड सेक्सी बाय एक्स एक्स एक्स। साले ऐड में क्या थे? एंजल्स विल फॉल, एंजल्स विल फॉल, एंजल्स विल फॉल, घंटा एंजल्स विल फॉल। इधर 2000 का छुट्टा नहीं मिल रहा है, एंजल्स विल फॉल। उम्र सारी तुझे तो बीवी का दर्जा दिया था मैंने, तूने को